आज हम मटर कीमा बना रहे हैं। इसके लिए मटर चाहिए हमें 1 कप, लैम्ब का कीमा चाहिए आधा किलो, प्याज स्लाइसिस में कटे हुए 2 अदद या 1.5 कप, टमाटर 3 अदद, कुकिंग ऑयल आधा कप, लहसुन और अदरक क्रश किया हुआ 1 टेबलस्पून, हरी मिर्चें कटी हुई 2 अदद, हरा धनिया गार्निश के लिए। मसालों में हमें चाहिए नमक 1.5 टीस्पून या टू टेस्ट, लाल मिर्च का पाउडर 1 टेबलस्पून, जो लोग मिर्च कम खाते हैं वो 2 टीस्पून डाल लें, धनिया पाउडर 1 टीस्पून, जीरा पाउडर 1 टीस्पून, हल्दी आधा टीस्पून, गरम मसाला आधा टीस्पून। साबुत मसालों में हमें चाहिए लौंग 4 अदद, काली मिर्चें आधा टीस्पून साबुत। वॉक हमारी गर्म हो चुकी है। अब हमने इसमें कुकिंग ऑयल डालना है आधा कप। साथ ही हमने प्याज डाल देने हैं 2 अदद। आग को मीडियम से थोड़ा सा तेज कर लें और प्याज को गोल्डन ब्राउन कर लें। प्याज को हमने गोल्डन ब्राउन कर लिया है। अब हमने इसमें लहसुन और अदरक की पेस्ट डाल देनी है 1 टेबलस्पून। लहसुन और अदरक को हमने 1-2 मिनट के लिए पकाना है ताकि अच्छी तरह से खुशबू आ जाए। लहसुन अदरक डालकर 2 मिनट हमने कुक कर लिया है। अब हमने इसमें टमाटर डाल देने हैं 3 अदद। टमाटर डालकर 5-6 मिनट के लिए पकाना है टमाटरों को ताकि अच्छी तरह से टमाटर गल जाए। टमाटर हमारे बिल्कुल गल चुके हैं। 5-6 मिनट तक हमने टमाटरों को अच्छी तरह से पका लिया है। अब हमने लैम्ब का कीमा डाल देना है आधा किलो। कीमा डालकर मिक्स कर देंगे। आग को हमने मीडियम ही रखना है या मीडियम से थोड़ा सा तेज कर लें। अब हमने इसमें मसाले डाल देने हैं। नमक डालेंगे 1.5 टीस्पून, लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे 1 टेबलस्पून, जो लोग मिर्च कम खाते हैं वो 2 टीस्पून डाल लें। हल्दी डालेंगे आधा टीस्पून, धनिया पाउडर 1 टीस्पून, जीरा पाउडर 1 टीस्पून। साबुत मसालों में हमें चाहिए लौंग 4 अदद, काली मिर्चें आधा टीस्पून। ये सब मसाले डालकर कीमे को हमने 8 से 10 मिनट तक भून लेना है, जब तक कीमे का पानी थोड़ा खुश्क हो जाए। अब हम कीमे को भून लेते हैं। कीमे को हमने 5 से 10 मिनट तक भून लिया है। अब कीमे का पानी थोड़ा खुश्क हो गया है। अब हमने इसमें 1.5 कप पानी डाल देना है। पानी डालकर मिक्स कर देंगे। पानी में अब उबाला आने लग गया है। अब हमने चूल्हे को हल्का करके इस पे ढकना लगा देना है। 30 से 40 मिनट के लिए हमने ढकना लगा देना है ताकि कीमा अच्छी तरह से गल जाए।
कीमे में हमने मटर डाल दिए हैं और साथ ही हमने हरी मिर्चें डाल देनी है 2 अदद और अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। कीमे को अब हमने ढकना लगाकर तब तक पकाना है जब तक मटर गल जाए। मटर हमारे बिल्कुल गल चुके हैं और तब पानी जो है ये बिल्कुल खुश्क हो गया है। अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। कीमा हमारा रेडी है। अब हमने इसके ऊपर गरम मसाला डाल देना है आधा टीस्पून और हरा धनिया डाल देना है। हरा धनिया डालकर मिक्स कर देंगे। अब हमारा कीमा मटर तैयार है। आप भी बनाइए, खुद भी खाइए, सबको खिलाइए। अल्लाह हाफिज़।